और टीवी के अंदर आपको वैरायटी मिल जाएगी, ओनिडा ब्रांड मिलने वाली है यहाँ पे। इस तरीके से क्लाउड वॉकर के मिल जाएंगे यहाँ पे, पैनासोनिक मिल जाएगी, व्यू मिल जाएगी, जो ऑनलाइन कोडेक ब्रांड का एलईडी टीवी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये आपको JBL का पल्स 3 भी इस बार यहाँ पे मिलेगा। हारमन कार्डन का जैसा कि आप देख रहे हो कितनी बड़ी स्क्रीन आपको मिलने वाली है, जैसा कि यहाँ पे ये देख रहे हो। ये कितने इंच की है भाई? ये 75 इंच की स्क्रीन आपको मिल जाएगी। ये देखो सोनी के स्पीकर मिल जाएंगे, हारमन कार्डन में और वैरायटी मिल जाएगी। उसके अलावा बीट्स ब्रांड में चले जाओ, नाम ही काफ़ी है यार बीट्स का। ये देख सकते हो यहाँ पे आप, जैसा कि देख रहे हो आपको यहाँ पे बॉस ब्रांड के स्पीकर मिल जाएंगे। JBL में तो देखो बहुत अच्छी वैरायटी आपको मिलने वाली है। उसके अलावा ये देखो आपको यहाँ पे ये मिल जाएगी, इनका सारा ग्रोसरी सेक्शन है, यहाँ पे आपको सारा कुछ मिल जाता है लगभग। तो गाइस आपको यहाँ पे रेफ्रिजरेटर की वैरायटीज भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। सारे होम अप्लायंसेस आपको मिल जाएंगे, प्रेस मिल जाएगी बजाज की, काफ़ी सारी रेंज है। ये देखो आपको RO भी यहाँ पे मिल जाएगा लिप्योर का। यहाँ पे देखो ये रोबोटिक आपको ये भी मिल जाएगा यहाँ पे, जैसा कि देख रहे हो ये फर्श क्लीन करने का काम आता है, फ्लोर जैसा कि देख रहे हो यहाँ पे। और इस तरीके से और भी वैरायटी आपको मिल जाएगी यहाँ पे। ये देखो आपको ये मिल जाएंगे यहाँ पे, महाराजा की ये मिल जाएगी। यहाँ पे स्पोर्ट्स सेक्शन में आप देख सकते हो यहाँ पे बैडमिंटन मिल जाएंगे, सारी मल्टी ब्रांड्स आपको मिलने वाली है। उसके अलावा फुटबॉल मिल जाएगी, क्रिकेट बैट्स आपको मिल जाएंगे। और यहाँ आपको यहाँ पे सारी ब्रांड्स के शूज़ मिल जाएंगे, जैसा कि देख रहे हो सारी मल्टी ब्रांड्स आपको मिलने वाली। ये देख सकते हो आपको टोस्टर मिल जाएंगे, मोरपी और रिचर्ड्स के सीलिंग फैंस की वैरायटी बहुत सारी आपको मिल जाएंगी। उसके अलावा ये देखो ग्रिलर मिलने वाले हैं, ग्रिलर आपको मिल जाएंगे। उसके अलावा यहाँ पे जैसा कि देख रहे हो माइक्रोवेव आपको मिलने वाले हैं यहाँ पे। यहाँ पे देख रहे हो आपको सोनी ब्रांड की सारी मोबाइल एसेसरीज मिल जाएंगी। यहाँ पे पावर बैंक मिल जाएंगे, देखो एमरेन के पावर बैंक भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। उसके अलावा रॉक के मतलब सारी वैरायटी आपको मिल जाएगी। ये देखो बॉस की हेडफोन मिलने वाली है। ये देखो यहाँ पे ये क्या है, एप्पल का चार्जर मिल जाएगा। ये उसका ना मैकबुक का चार्जर मिल जाएगा यहाँ। होम थिएटर में देखो मल्टी ब्रांड्स है यहाँ पे। ये देखो यहाँ पे FND भी आपको मिलने वाली है, यहाँ पे FND मिल जाएगी, सोनी मिल जाएगी। ये देखो बार्स मिल जाएगी। आगे उनके गारमेंट्स के अपीयरेंस के सेक्शन में जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, आपको इस तरह के गारमेंट्स सारे मिल जाएंगे, ब्रांडेड होंगे 100%। 360 कैमरे मिल जाएंगे जैसा कि देख रहे हो यहाँ पे। बड़ा ये बैग ही बैग से फ्लैट 70% डिस्काउंट है बैग्स पे। और मल्टी ब्रांड होंगे सारे, मल्टी ब्रांड है सर। इसमें देखिए सफारी मिल जाएगा, अमेरिकन टूरिस्टर है। वेलकम बैक गाइज अनदर व्लॉग। और आज का व्लॉग यहाँ पे दे रहा हूँ आपको दोबारा से रॉकिंग डील से। और जो यहाँ पे नया अपडेट हुआ है वो सब आज इस वीडियो में कवर करेंगे। वैसे तो आपको पता ही है यहाँ पे सारी वैरायटीज़ मिल जाती है A to Z, चाहे होम अप्लायंसेस लेनी हो, कोई भी चीज़ मतलब जैसे घर से रिलेटेड लेनी हो, सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। क्रॉकरी सब कुछ आपको मिलेगा, स्पीकर्स मिलेंगे यहाँ पे, TV मिलेंगे, सब कुछ आपको यहाँ पे एक ही जगह पे आपको मिलने वाला है। और इस बार मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, ग्रोसरी आइटम्स भी दिखाने वाला हूँ और स्पोर्ट्स आइटम सब कुछ दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। चलते अंदर बातचीत करते हैं क्या क्या वैरायटी इस बार आपको देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। तो चलते अंदर। तो हेमंत सर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। सर कैसे सर? बहुत बढ़िया। और अपने पास क्या क्या डिस्काउंट्स यहाँ पे मिल जाते हैं, कौन कौन सी वैरायटीज़ आपके पास मिल जाती है सर? जैसे हम लोग 22-23 कैटेगरी में डील करते हैं, मिस्टर RS ओबराय ने आपको बताया ही है। तो हम लोग जैसे ग्रॉसरी में डील करते हैं, तो ग्रॉसरी में हम 40 से लेके 70% अप टू 70% तक डिस्काउंट देते हैं। स्पीकर्स पे हम लोग मार्केट ऑनलाइन प्राइस से 40% डिस्काउंट देते हैं। मोबाइल एसेसरीज पे भी 40% डिस्काउंट है। कुल मिला के ये ऑनलाइन से बहुत सस्ता, ऑनलाइन से सस्ता है। और एक चीज़ इस बार क्या अपडेट हुआ है यहाँ पे, और सबसे पहले ये बताओ सर। जैसे हम लोगों ने अभी बॉश ऐड किया है लार्ज अप्लायंसेस के अंदर, जिसमें बॉश के रेफ्रिजरेटर होंगे, बॉश की वॉशिंग मशीन्स होंगी। उस पर आपको MRP से 40% डिस्काउंट मिलेगा और आपको 1 ईयर फुल वारंटी मिलेगी। अच्छा, ब्रांड से ही फुल वारंटी मिलेगी। ओके ओके ओके। और TV वगैरह भी इस बार आप बता रहे हैं? TV जो हमारे पास व्यू के आपको मिल जाएंगे, मार्क्यू मिल जाएगा, पैनासोनिक होगा, MI होगा, तो वो भी आपको अच्छे प्राइसेस पर मिल जाएगा। मतलब मार्केट प्राइस है वो, ऑनलाइन से वो भी सस्ता मिलने वाला है, वो भी सस्ता। और अब B2B में भी डील करते हो, उसके प्राइसेस तो अलग रहेंगे? उसके प्राइसेस तो डिपेंड करते हैं, वो डिपेंड करेगा। तो बाकी रिटेल के लिए भी यहाँ पे रिटेल भी हो जाएगा, और वो भी ऑनलाइन से काफ़ी सस्ता मिल जाएगा। वो भी ऑनलाइन से सस्ता ही है। आप कोई भी प्रोडक्ट उठा लो हमारा, वो ऑनलाइन से सस्ता ही है। ठीक है, तो काफ़ी हैवी डिस्काउंट मिलेगा कुल मिला के बात ये है। तो भैया प्रोडक्ट्स देखते हैं क्या क्या मिलने वाले हैं। तो गाइज इस बार आपको यहाँ पे मिलने वाले राघव भैया। कैसे हो भैया? बढ़िया। और क्या दिखाने वाले हो भैया आज खास यहाँ पे? सबसे पहले ये बताओ। आज हम रॉकिंग डील्स में जो कि अब तक आप देखते हैं सारे, हम स्मॉल अप्लायंसेस दिखा रहे थे, स्पीकर दिखा रहे थे, स्पोर्ट्स कैटेगरी दिखा रहे थे, टॉयज दिखा रहे थे, फुटवेयर दिखा रहे थे। तो अभी हमने एक कैटेगरी और इंट्रोड्यूस की है जिसको बोलते हैं लार्ज अप्लायंसेस। तो लार्ज अप्लायंसेस में जैसे आपको पता है टीवी हो गया, फ्रिज हो गया, वॉशिंग मशीन हो गए, तो ये सारी आइटम हमने रॉकिंग डील्स में भी लानी शुरू कर दी है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे सारी हमारे पास हर ब्रांड की LED आ गई है,
75 इंच से लेके 32 इंच तक सारी की सारी एलईडी आपको मिलेंगी। VU हो गया, मार्की हो गया, पैनासोनिक हो गया, MI हो गया, सैमसंग, सोनी, सारी की सारी एलईडी आपको यहीं में ही मिल जाएंगी। अच्छा, और एक रॉकिंग डील का वो रहता है भैया, जैसे ऑनलाइन से सस्ता। ऑब्वियसली इस बार भी यही रहेगा कि जो भी प्राइस आपको यहाँ देखने को मिलेगा वो हमेशा ऑनलाइन से सस्ता ही मिलेगा। ऑनलाइन से सस्ता ही जितना होना भी प्राइस होगा सारा ऑनलाइन से सस्ता होगा। अगर हम चलते हैं हम आपसे बात करते हैं सबसे बड़ी टीवी की, जो कि अभी 75 इंच की टीवी है हमारे पास। अच्छा। तो ये 75 इंच की टीवी है, जो कि अगर आप मार्केट में जाएंगे, आप किसी से पूछेंगे इसका जो MRP है वो आपका 2.5 लाख रुपए की MRP है इस टीवी की। अच्छा। और अगर ऑनलाइन जाएंगे तो 1,70,000 के अराउंड मिल रही है, और रॉकिंग डील्स में आपको मिल रही है 1,19,000 रुपए में। अच्छा। तो देखिए कितना सस्ता है कि ऑलरेडी आप चेक कर सकते हैं कितना सस्ता ये चल रहा है ऑनलाइन और से। ब्रांड का नाम तो आपने सुना ही होगा, हरमन कार्टन, बहुत बड़ी ब्रांड है अपने आप में ही। और बाकी ये स्पीकर देख सकते हैं साथ में 5.1 इसके साथ अटैच करके दिया है। तो ये वाला जो है ऑनलाइन का जो स्पीकर है आपको 45,000 रुपए समथिंग में मिलता है, जो कि अब हम यहाँ पे रॉकिंग न्यूज में दे रहे हैं आपको 32,999 का। 5.1 JBL आपने ब्रांड सुना ही है। उसके साथ साथ हमारे पास LEDs है, VU की है, कोडेक की है, और ये सारी की सारी जो है सब 55 इंच से लेके 65 इंच लेके 75 इंच 60 32 सारी की सारी आपको LEDs यहाँ मिल जाएंगी। इसके साथ साथ आपको स्पीकर्स, होम थिएटर, आपको जो होम थिएटर चाहिए 5.1 हो गया, बार स्टूडियो चाहिए, सारे के सारे आपको यहाँ मिलेंगे। और सब पे हैवी डिस्काउंट। सब पे हैवी डिस्काउंट है। और उसके साथ साथ हमने वॉशिंग मशीन आ गई है। वॉशिंग मशीन आपके पास फ्रंट लोडिंग, फ्रंट लोड फुली ऑटोमेटिक आपको वॉशिंग मशीन जो है सारी की सारी आपको मिलेंगी ऑनलाइन से भी सस्ता। जैसे हम LG की बात करें, LG की ऑनलाइन प्राइस जो है आपका ये 23,000 की है, और हमारे यहाँ पे मिल रही है 19,199 रुपए की। तो देखिए सारी की सारी चीजें जो आप बाहर लेने जाते थे आपको रॉकिंग डील्स के अंदर भी मिल जाएगी। और सारी मल्टी ब्रांड्स मिल जाएंगे। सारे मल्टी ब्रांड रहेंगे, जो आप ब्रांड आप ढूंढने जाते हैं सारा का सारा ब्रांड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसके बाद हम आपको पास अब इस बार हमने शुरू किया है एक नया डील सेक्शन। वो डील सेक्शन में क्या है बेसिकली कि डील सेक्शन में जितने भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं हम उसको कम दामों में बेचना शुरू करेंगे। ठीक है, अभी आप देख सकते हैं जेब्रॉनिक्स हमारे पास लगा हुआ है। तो जेब्रॉनिक्स के हमने सबसे ज्यादा प्राइस कम कर दिया। हमारे पास 4 मॉडल लगे हैं जेब्रॉनिक्स के अलग अलग। हमने जेब्रॉनिक्स का 2490 हो गया, 3490 हो गया, ये ऑनलाइन प्राइस से भी बहुत ज्यादा कम कर दिए हैं। अच्छा। 999 रुपए में आपको प्रोडक्ट मिल रहा है, जो कि कहीं भी नहीं मिल पाएगा। मतलब ऐसी डील्स एक डील जोन में आपको मिलेंगी जो कि हर बार मिलेगी। सिर्फ 999 के अंदर ये सिर्फ 999 के पूरा होम थिएटर, पूरा होम थिएटर आपको मिल जाएगा। वो भी ब्रांड का, लोकल और नहीं, ब्रांड सबसे जेब्रॉनिक्स आपको मिलेगा। सबसे अच्छी बात है। और दिखाते हैं और क्या क्या मिलेगा। हमारे पास जो पोर्टेबल स्पीकर वगैरह भी। पोर्टेबल स्पीकर, अब हमारे पास जो पोर्टेबल स्पीकर है उसके लिए मैं गगन को भी इनवाइट करूंगा। हमारे गगन है, ये आपको स्पीकर्स के बारे में सारा इंट्रोड्यूस करेंगे। स्पीकर एक्सपर्ट भाई, ये स्पीकर एक्सपर्ट आपको सारे स्पीकर एक्सपर्ट करवाएंगे। ठीक है, दिखाओ पाजी कौन कौन से दिखाने वाले हैं। हमारे पास जो है काफी वैरायटी है। अच्छा, जैसे कि हमने डिस्प्ले कर रखी है सामने। अच्छा, ये भी सारे मल्टी ब्रांड, मल्टी ब्रांड है। जैसे अब आजकल लेटेस्ट में जो चल रहा है पल्स 3। पल्स की लोगों की डिमांड है ज्यादा। और आप कितने का दे रहे हो, और ऑनलाइन प्राइस क्या होता है हम इसका? ऑनलाइन जो इसका प्राइस है वो 13,000 कुछ का है। अच्छा। हम जो यहाँ पे रॉकिंग डील में दे रहे हैं वो 9,800 रुपए का है। 9,800 रुपए में आपको बिल्कुल यहाँ ब्रांड पे न्यू और कलरफुल। कलरफुल। इसी ये में पाजी, आपको ये करीना बात पाजी, कलरफुल। इसी में आपको फिर JBL में फ्लिप 4 भी आपको Latest। ये देख सकते हो 5400 रुपए 5400 रुपए और विद वाटरप्रूफ। विद वाटरप्रूफ। वाटरप्रूफ। अच्छा, ये वाटरप्रूफ ये क्या? आपका आता है बूम 2। अच्छा, बूम टू कितने का? बूम 2 आपको पड़ेगा 5500 रुपए का। 5500 रुपए का ओनली रॉकिंग डील। ठीक है, और देख सकते फिर हैं उसके बाद आता है सोनी ब्रांड सोनी भी। की जो एक्स्ट्रा बेस मांगते हैं लोग, भैया मेरे को एक्स्ट्रा बूम, बेस बूम, चाहिए बूम। पावरफुल में। इसमें आता है आपका सोनी 31, और ये 32, 41, 21। मार्केट वैल्यू क्या है और कितने? मार्केट वैल्यू इसकी जो है आपकी 12,000 कुछ की है, और हम जो दे रहे हैं आपका 61,000। 61,000 6100 है। और 1000 बोल दिया मेरे को लगा 6100 आपने राउटी बढ़ा दिया। 6100 और मतलब इसकी 6100 डिस्प्ले रुपए का। देखिए 6100 रुपए। और ये- इसकी डिस्प्ले देखिए कितनी कलरफुल ये है। कलरफुल आपको यहाँ पे और मिलेगा। इसमें ऑप्शन भी है एक्स्ट्रा बास। एक्स्ट्रा बेस का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है यहाँ पे। और यहाँ पे ये देख सकते हो, ये भी आपको ब्रांड मिलने वाले वंडर बूम। वंडर बूम का कौन सा भी है? ये 360 का साउंड है इसका। 360 साउंड है, ये देख सकते हो अल्टीमेट ईयर। Ultimate का कितने का Wonder पड़ रहा है ऑनलाइन प्राइस इसकी? मेरे ख्याल से 5500 थी, 5500 मैंने इतने रुपए का का, लिया हाँ। है ये। और आपके पास कितने का मिल रहा है? हमारे पास जो है ये पड़ रहा है 3250 रुपए का। 3250 रुपए का। बिल्कुल A1 कंडीशन में और 36 साउंड। अच्छा, तो इस बार ये ब्रांड भी आपको यहाँ पे मिलेगी। इसमें फिर आपका है बॉस वगैरह आता है। जब बॉस नाम तो यार काफी आपको पता ही है। ये जो है मार्केट प्राइस का 16-17 हजार रुपए है। और आपके पास कितने का? हमारे पास केवल 5,500 रुपए। 5,500 रुपए। इतना सस्ता कैसे बाजी? ये ये RD है भैया, RD आरडी रॉकिंग डील।
ऑनलाइन से भी सस्ता, ऑनलाइन से भी सस्ता। बिल्कुल। कुछ खराबी तो नहीं होती ना इसके अंदर? कोई फॉल्ट, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, कुछ नहीं होगी। बिल्कुल चेक करवा के देंगे। ओके ओके जी। उसके बाद फिर आता है बॉस कलर। बॉस कलर कितने का अपने ये पास? 11,500 रुपए का ऑनलाइन प्राइस है इसका। और अपने पास कितने का है? मात्र 4,990 रुपए। 4,990 का यहाँ पे मिल जाएगा। देखो यहाँ पे मतलब कितना अच्छा डिस्काउंट मिल जाता है हर चीज के ऊपर। जैसा कि ये देखो JBL का कौन सा ही भाई? ये फ्लिप 4 फ्लिप 4 मल्टी कलर अपने पास कितने का मिल रहा है? ये 5400 रुपए का। 5400 रुपए का मिल जाएगा अपने मिल पास। जाएगा। इधर और 8,000 ऑनलाइन इसका प्राइस है। मतलब हर चीज पे बहुत अच्छा हर डिस्काउंट चीज है। किसी पे कम है तो किसी पे ये ज्यादा है। किसी ने ऐसा कलर नहीं देखा होगा फ्लिप 3 में। अच्छा, इंडिया में नहीं है? इंडिया में नहीं है, ये बाहर इम्पोर्टेड से है। अच्छा। और बिल्कुल लेटेस्ट में है। अच्छा, कितने का पड़ेगा? यूनिक 4200 रुपए। 4200 रुपए। 4200 रुपए में मिल जाएगा यहाँ पे। लो फ्लिप 3 भी अवेलेबल है, सारे सारे अवेलेबल कलर मिल सब कुछ है। जाएंगे और ये इसमें। कितने? चार्ज फ्री। चार्ज से कितने का मिल रहा है अपने चार्ज पास? फ्री हमारे पास है 9,200 रुपए 9,200 रुपए में 10,000 11,000 का बीच में रहता है। बीच में रहता है। ऑनलाइन जो है अपना डाउन हो जाता रहता है। ठीक है। और भी कुछ यहाँ पे पोर्टेबल स्पीकर है। इधर हारमन है है। अपने जो बड़े बड़े आते हैं, और लो, जैसे एक्सट्रीम एक्सट्रीम हो हो गया, गया। बूम बॉक्स हो गया। अच्छा। हरमन कार्टर में आते हैं। ये एक नया ब्रांड आया है नेटजेन। नेक्स्ट जेन कितना? ऑनलाइन के प्राइस है ये आपको जो है 7,000 कुछ की इसकी MRP है। ऑनलाइन आपको 5200 का आसपास है। और हमारे पास है केवल 3,000 रुपए 3,000 विद रुपए। बेस। अच्छा, और छोटे स्पीकर भी मिल जाएंगे जैसा कि ये देखो बिल्कुल यहाँ पे। बिल्कुल। छोटे रेंज की जो है 700, 800, 1000 की स्टार्टिंग में आपको मिल जाता है। JBL सोनी मिल जाता है। अच्छा। 2100 रुपए का। ये बताओ JBL Go कितने ये का मिल- JBL Go 1000 के होते 1,000 रुपए का JBL Go मिल जाएगा यहाँ 1000 का पे। वाला। तो ये देख सकते हो यहाँ पे। बॉस का कहाँ गया इसमें से? हैं। बॉस का ये कलर वो है कवर। अच्छा, इसमें कवर। कवर भी मिल जाते हैं। अगर बॉस मिनी का किसी को कवर वगैरह भी चाहिए होते हैं। मजाक कर रहे हैं भाई, सच्चाई नहीं अरे है। सच्चाई ये देखो, ये देखो। यार स्पीकर है मेरे घर। और और ये इसमें फिर हरमन कार्टन पोर्टेबल किसी को चाहिए होता है। ये कितने का है? ये छोटा सा स्पीकर ये केवल 500 रुपए। ये 500 रुपए। बिल्कुल ब्रांड में ही भी? ब्रांड हरमन कार्टन हारमन कार्ड पोर्टेबल। कितना पड़ेगा ये? ये 14,999 रुपए। और अच्छा। 20,000 रुपए इसकी MRP है। लो, ऑनलाइन और बड़ा भारी है, आप ही पकड़ रही है। और लो बीट्स के बीट्स का मिल जाएगा। बीट्स कितने का पड़ेगा? Dr. Beats। ये 35,000 रुपए की MRP है। ओके। 25 की ऑनलाइन प्राइस है इसका। और आप कितने का दे रहे हो मुझे ये बताओ? केवल 15,800 रुपए। 15,800 रुपए में मिल बिल्कुल। जाएगा यहाँ पे। ये देखो बीट्स का एक और रखा है 9600 का। 9600 ये कैप्सूल वाला कितने का अपने पास? कैप्सूल पे का ये है 9600 रुपए का। अच्छा। वैसे ऑनलाइन इसका है 15,000 से ऊपर तो का यहाँ प्राइस। पे मतलब काफी सस्ता मिल जाएगा। अच्छा, JBL Go 2 भी मिल जाएगा वैसे? अभी तो यहाँ पे अवेलेबल दिख रही Go है। 2 भी मिल जाता है। वो कितने तक आपका का मिल- सोनी में भी मिल जाते हैं। काफी ब्रांड आते हैं इसमें। XS01 अच्छा, ये कितना पड़ेगा? 1300 रुपए का। 1300 रुपए में मिल जाएगा यहाँ पे। और ये देखो, ये ढोल जैसे ढोलकी जैसे भी मिल ढोलकी। जाएगी। ढोलकी बजाओ भाई। ये टोल की है स्पीकर कितने का पड़ेगा ये? आर्टिस्ट का 1500 रुपए का। 1500 रुपए में मिल जाएगा यहाँ पे। ये देखो इस तरीके से मतलब काफी बड़े बड़े स्पीकर भी है जो आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। ये कितने का पड़ेगा हरमन कार्टन हरमन कार्टन का जो है ये ऑनलाइन प्राइस जो 18,500 रुपए है। और अपने पास? 10,800। और ये वाला? ये 21,000 रुपए का है। और अपने पास? 12,300। मतलब हर चीज पे मोटा डिस्काउंट है जो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे ये देखो ली टीवी का ये 6,500 रुपए का है। 6,500 रुपए में 3500 रुपए का। 3500 रुपए का मिल जाएगा। और भी देखो यहाँ पे छोटी छोटी ब्रांड आईबॉल वगैरह भी आपको मिल आईबॉल वगैरह सारे मिल जाते हैं ब्रांड अपने ब्रांड पास। लगभग- और एक ये बॉस में साउंड मिनी आता है, किसी को ऑक्स में चाहिए हो। तो ये कितने का पड़ेगा अपने ये पास? 13,000 रुपए का पड़ेगा। 20,000 रुपए का इसका ऑनलाइन प्राइस अच्छा, है। 13,000 रुपए में मतलब बिल्कुल। यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे बिल्कुल, मतलब बिल्कुल। काफी अच्छी रेंज है। ये देखो अगर स्पीकर वाले सेक्शन में होगा तो ये पाजी आपको मिल जाएंगे। बाकी बिल्कुल, और ये देखो वूफर्स वगैरह है, होम थिएटर्स है। होम थिएटर्स वगैरह मिल जाते हैं। होम थिएटर कितने का पड़ेगा? FND का मिल जाता है, फिलिप्स का है। स्टार्टिंग कितने से होती है? स्टार्टिंग जो है मिनिमम रेंज है ऑक्सिस वगैरह में 1000 से स्टार्टिंग है मिनिमम रेंज। 1000 से स्टार्टिंग हो जाती है। 1000 starting अब जैसे हो ये जाती है। FND का रखा हुआ है यहाँ पे, ये वाला होम थिएटर जी, कितने? ये 5.1 है। ओके, ये केवल 3600 रुपए का है। 3600 रुपए का मिल जाएगा। मतलब बिल्कुल। यहाँ पे आपको देख सकते हो यहाँ पे बहुत अच्छी रेंज है। फिलिप्स कितने का पड़ेगा अपने ये पास? फिलिप्स है जो 2900 रुपए का। 2900 रुपए का मिल जाएगा। यहाँ पे देखो यहाँ पे बहुत ये ज्यादा। FND का एक और जो मांगते हैं साउंड बार मिल जाए, टावर मिल जाए। ठीक है, ये 4290 रुपए का 4200 का। और ये पड़ेगा। सोनी का जो रखा हुआ है यहाँ पे? ये सोनी का DVD प्लेयर के साथ है, ये पूरा सिस्टम है। अच्छा। केवल 6000 का। 6000 का। मार्केट वैल्यू क्या होगी इसकी? मार्केट वैल्यू इसकी जो है 10,000 के आसपास की है। 10,000 के आसपास है। मतलब ये देखो यहाँ पे बार भी मिल जाएंगी सोनी। साउंड बार ये जो वायरलेस मांगते हैं आजकल, जो वायरलेस का जमाना कितने है। का पड़ेगा साउंड बार ये वाला सोनी का? ये साउंड बार विद बूफर आता है 11,500। 11,000 रुपए का आ जाएगा यहाँ पे। तो मतलब JBL वगैरह जो वायरलेस आजकल चलते हैं। अच्छा, ये कितने के पड़ेंगे अपने पास? ये JBL जो है हमारे पास स्टार्टिंग जो रेंज होती है 12,400 कुछ की है। और वैसे मार्केट वैल्यू क्या होगी? मार्केट वैल्यू इसकी तो MRP बहुत ज्यादा है, 35 के आसपास की MRP है। ऑनलाइन 25 के आसपास का प्राइस मतलब है। सारी ब्रांड्स आपको मिल जाएगी। जैसे इस तरीके की ब्रांड ये की टावर्स बजट वगैरह- सेगमेंट में कोई जाना चाहे तो इसमें जा सकता टावर है। स्पीकर जिससे को हैवी चाहिए होता है, बेस वगैरह 2 टावर स्पीकर मिल जाते हैं। 7 साढ़े 7 की रेंज से हमारे पास स्टार्ट हो जाते ठीक है, हैं। देखो फिलिप्स, FND, मिताशी,
बस सारी ब्रांड्स आपको मिल जाएगी यहाँ पे। ये देखो ये मिल ये जाएगा देखिए 3.1 JBL ये JBL का 3.1 हैवी बेस में। ये कितना पड़ेगा अपने ये पास? 37,000 मार्केट प्राइस है इसका, अपने पास 22,500 रुपए का। 22,000 का यहाँ पे। 22,000 बॉस में ले लो। अच्छा। बॉस में कोई मांगता है कंपेनियन कितना पड़ेगा? ये 20,000 रुपए का। अच्छा 20,000 का। मार्केट वैल्यू कितनी होगी? 34,000 रुपए। 34,000। मतलब हर चीज हर मार्केट चीज में। अब सस्ते बॉस की साउंड बार किसी को चाहिए होती है साउंड बार, अच्छा बॉस की साउंड बार ये 69,000 रुपए की मार्केट प्राइस है। 69,000। हमारे पास पड़ेगी 42। 42 यानी 42,000 रुपये 42,000 को मिल जाएगी। और बाकी बाकी और भी हो स्पीकर्स जाएगा। मिल जाएंगे, बहुत कुछ आपको यहाँ पे मतलब काफी और भी वैरायटी वैरायटी मिल जैसे जाएगी। हमारे पास लेटेस्ट अभी वैरायटी आई है। अच्छा क्या है सर, तो वो भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखो टावर स्पीकर निताशी के, मांगते हैं पार्टी बॉक्सेस। ये कितने का पड़ेगा पार्टी बॉक्स? 12,000 रुपए का। 12,000 रुपए ऑनलाइन प्राइस है। अच्छा तो मतलब ये भी आपको हैवी डिस्काउंट मिल जाएगा। थोड़ा इधर आ जाते हैं। ये क्या चीज़ है सर, ये क्या ये है? हमारे पास जो लेटेस्ट अभी आई है, अच्छा इसमें डेस्कटॉप में इनबिल्ट सब कुछ है। ये एचपी का है। ये कितने का पड़ रहा है अपने पास और मार्केट वैल्यू? मार्केट जो इसकी वैल्यू है आपकी है 72,585 रुपए। हमारे पास जो है आरडी प्राइस 24,999 रुपए। 50% से भी ज़्यादा, 50 से भी ज्यादा विद वारंटी। विद वारंटी, 1 साल की वारंटी पूरी। 1 साल की वारंटी। वो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए इन्होंने यहाँ पे इस बार, जैसा कि यहाँ पे देख रहे हो। यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे जो वहाँ स्पीकर लगे थे, तो यहाँ पे हमारी रैकेट्स बनी हुई हैं एक वाइस के स्पीकर अकॉर्डिंग। जैसे F&D फिलिप्स का हर एक ब्रांड के अपने रैक्स लगे हुए हैं। फिर उसके बाद हम जो है आगे हैंड ओवर करेंगे मिस्टर यशपाल सर जो है हमारे सीनियर। अच्छा जी सर, कैसे सर? सर बढ़िया। और अपने पास और क्या क्या मिल जाएगा? सर अपने पास पूरी वैरायटी है। आप स्मॉल अप्लाइंसेज जाएँ, लार्ज अप्लाइंसेज में जाएँ, उसमें कोई भी ब्रांड हो, स्पीकर्स हो, अप्लाइंसेज हो, स्पॉट्स हो, अपैरल्स हो, तो मतलब यहाँ पे वो सारी वैरायटी मिल जाएगी यहाँ पे। टोटल सर ग्रॉसरी हो। तो स्टार्टिंग कहाँ से करने वाले हैं मुझे ये बताओ। स्टार्टिंग करेंगे होम अप्लाइंसेज से। होम अप्लाइंसेज में आप अपने पास ये टोस्टर। अच्छा टोस्टर कौन सी ब्रांड है यहाँ पे? ट्रिंगल का। अच्छा आप ये देखेंगे बिल्कुल ब्रांड वारंटी के साथ है ये। अच्छा इसका अपना प्राइस है 1632 रुपये। हम लोग 40% डिस्काउंट पे स्कूलों को दे रहे हैं। अच्छा रॉकिंग डील प्राइस ये होने वाला रॉकिंग डील प्राइस है ये। आप मार्केट से लेंगे तो 1700 रुपये। अच्छा मार्केट से हर चीज़ सस्ती मिल जाएगी यहाँ पे। कुछ भी चीज़ लेते हो, चाहे वो कपड़े लो, चाहे जूते लो, चाहे कोई भी चीज़ लो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक लो, चाहे अप्लाइंसेस लो, सब कुछ मार्केट में सस्ता यहाँ पे मिलने वाला है। सब कुछ मार्केट में सस्ता और है। आप जाएंगे मास्टर शेफ का, ये आपको केटल्स है। अच्छा। ये मार्केट में अगर आप लेंगे, ये देखिए हमारे यहाँ पे आरडी प्राइस है 1134। अच्छा। और आप इसकी एमआरपी अगर चेक करते हैं, हमारे पे कितनी सर इसकी? एमआरपी सर इसकी लगभग 2,000 रुपये के आसपास होती है। अच्छा तो ये हमारे को मिल जाएगा। ये स्टेनलेस स्टील का है पूरा। आप इसकी क्वालिटी देखिए, ये वायरलेस है फुली। ये देख सकते हो यहाँ पे इस तरीके का होने वाला है। ये ठीक है फुली वायरलेस है, आप कर सकते हैं। इसके बाद आएंगे आप, हमारा ग्लास का सेक्शन है, पूरा ग्लास की पूरी रेंज है। अच्छा। ट्रायो आप देखेंगे, ट्रायो बेस्ट क्वालिटी हमारा 360 का ही मिलेगा। वैसे ट्रायो का जो प्राइस है आपका, वो प्राइस है 637 होने वाला है यहाँ पे। अच्छा ये वाला है 595 दिल्ली के लिए जो यहाँ पे होने वाला है। होने वाला है जो भी होने वाला है, मतलब मतलब आपको मिलेगा हमारे से मिलेगा 360 40% ऑफ आपको यहाँ पे मिल जाता है, 40% ऑफ। और देख सकते हैं वैराइटीज़ काफ़ी सारी आपको मिल जाएगी यहाँ पे। जैसा कि ये देखो यहाँ ट्रायो के गिलास वो भी मिल जाएंगे यहाँ पे। ये 450 के अंदर मिल जाएंगे। सर ये 450 का है। ये ग्लास का साइज भी बड़ा है। आप देखेंगे इसमें, ये देखिए आप, इसके अंदर जो एमआरपी है 750 है। 750 रहने वाली आपको है। आफ्टर डिस्काउंट आपको जो मिलने वाला 450। मतलब सारी discount जितने भी आपको कांच के आइटम ग्रोसरी वो जितनी भी आप आइटम सारी मिल जाती है, क्रॉकरी वगैरह की सब कुछ मिल जाता है, सब पे डिस्काउंट मिल। पूरी रेंज है। ये देखो यहाँ पे, ये देखो इस तरीके से सब पे हैवी डिस्काउंट मिलने वाला और सारी बड़ी बड़ी ब्रांड्स। और ये कौन सा होगा भैया? ये सर देखिए, अब ये देखेंगे डीवा का, आपकी ग्लास की क्वालिटी देखिए। ये डिब्बा के अंदर होगा, जैसा कि देखो यहाँ पे, ये देखो क्वालिटी देख सकते हो यहाँ पे। और अपने पास कितने का मिल रहा है ये? अपने पास ये सर मिल जाएगा 199 का। 199 का मिल जाएगा। 199 रुपये का आपको पूरा सेट मिल जाएगा यहाँ पर। ये देखो इस तरीके से। ये देखिए 199 रुपये में एक ग्लास है, आपको ये कहीं नहीं मिलेगा, ब्रांड नहीं होगा। और ये भी 199 का है पूरा सेट। 199 का सर, 199 का सेट मिल जाएगा। क्वालिटी आप देख सकते हो गिलास की कितनी बढ़िया आपको मिल जाती है यहाँ पे सिर्फ 199 में। ये देखो ट्राई में आया था, 95 का है। ये भी ट्राई का होगा यहाँ पे, जैसा कि देख रहे हो यहाँ पे। ये 100% ओरिजिनल होंगे ना सर? 100% ओरिजिनल है सर ये। अच्छा विद बिल है, विद जीएसटी बिल है। एशिया का सबसे बड़ा रिफर्बिश्ड एक्सिस इन्वेंट्री का ब्रांड है हमारा। अच्छा। हम सबसे ज़्यादा एक्सिस इन्वेंट्री सेल करते हैं। हमारे स्टोर 25 स्टोर से हमारे ऑल ओवर इंडिया भी हैं, ऑपरेशनल अभी और होने वाले हैं। जैसे हम लोग ये काम कर रहे हैं, हमारे सेगमेंट अब पूरे ऑल ओवर इंडिया चलेगा, पूरे एशिया में हम लोग फैलाने वाले हैं। आप ये देखिए कि इसमें हमारा डिस्काउंट का ही मेन है। आप देखेंगे प्लेट संजीव का पूरा ब्रांडेड है। अच्छा ये क्या चीज़ है? अच्छा टिफिन बॉक्स है क्या? टिफिन, ये देखिए ट्रे है। ट्रे है। अच्छा वो बाउल है एक तरह का। ये
कितने का पड़ेगा अपने पास ये आपको पड़ेगा सर 315 का। अच्छा यहाँ पे ये देख सकते ये हो। साइज के हिसाब से इसमें देखिए 195 का भी है हमारे पास, जिसका साइज है 357 का भी है, इसमें पीसेस का भी है। भाई इस तरीके के मिल जाएंगे इसमें। इस तरीके का है 177 का है ये। अच्छा और कौन कौन? देखिए जगह पे जग का सेट है 675 का। अच्छा ये देखो इस ब्रांड का होने वाला है यहाँ पे। बाकी यहाँ पे देख सकते हो सैलो की, सैलो भी आपको मिल जाएगी यहाँ पे 1140 रुपए की आपको मिलने और वाली अगर है। आप इसकी एमआरपी की बात करेंगे तो एमआरपी आप देखिए एमआरपी कितनी रहती है सर इसकी? इसकी एमआरपी 1895 रुपए। तो इतना सस्ता कैसे हो जाता है सर? मुझे एक चीज़ सर बताओ। देखिए हम लोग एक्सेस इन्वेंट्री मेजरली हम काम करते हैं, सारी चीज़ें ब्रांड न्यू स्टॉक है, ब्रांड से ही करते हैं और ये सारी चीज़ें हमारे अपने सोर्सेज हैं। पिछले 10 से 12 सालों से हम लोग ये इस कैटेगरीज को कर रहे हैं। अच्छा अच्छा। आप ये देखेंगे स्टोर में, आप ये देखिए संजीव गोलपुर आपको कहीं नहीं मिलेगा। ये देखो 7 में ये देखो सारी ब्रांड आपको यहाँ पे मिल जाएगी यहाँ पे, जैसा कि ये देख सकते हो यहाँ पे इस तरीके से। आप देखिए इसकी एमआरपी देखिए आप 1295 रुपये। 1295 और अपने पास 777 में अपने पास मिल जाएगा यहाँ पे। और जैसा कि देख सकते 100 हो का ब्रांड न्यू डिनर सेट है सर ये देखो ये पूरा डिनर सेट मिल जाएगा यहाँ पे। 2890 रुपये का है सर ये। तो मार्केट वैल्यू इसकी क्या रहती है कम से कम भी? मार्केट वैल्यू सर ये देखिए आप एमआरपी मार्केट 7,500 रुपये। 7,500 रुपये और यहाँ पे 2890 रुपये में मिल जाएगा आपको। ये भी सारे देखो यहाँ पे सब ब्रांडेड है यहाँ पे। ये चार पूरा सेट कितने का होगा? 4777 का सर ये सेट है। 4777 का कांच के अंदर होगा ये। निवान का पूरा ये देखो इस तरीके से सेट होगा। कुछ एंटीक आइटम है इस तरीके की होती है हमारे पास, जो बहुत चलती है, ढूंढने पर भी कहीं नहीं मिलते हैं ये चीज़ें। ठीक है तो यहाँ पे काफ़ी वैरायटी मिल है। ठीक है और देखो जैसा कि सारी वैरायटी मिल जाएगी यहाँ पे। ये चीज़ें आपको, ये देखो क्या चीज़ है ये? बाउल है आपको। ये बाउल है 300 कितने के हैं? 300 रुपये के। ये 300 रुपये के। ये देखो इस तरीके के बाउल मिल जाएंगे आपको यहाँ पे। अच्छा इस तरीके के बाउल होंगे यहाँ पे 300 रुपये के। ठीक है। बोरोसिल देखिए आप, अब ये देख रहे हैं आप बोरोसिल ट्रायो देख रहे हैं आप, बोरोसिल ट्रे देख रहे हैं आप। सारी यहाँ पे हर वैरायटी की ट्रे है। अच्छा हमारे पास सारी ब्रांडेड होगी? सारी ब्रांडेड होगी। जैसे आप देख रहे हैं टैग लगा हुआ है। अच्छा 105 के सब पे 40% डिस्काउंट है, अप टू 60% भी सब जाता पे है। हैवी डिस्काउंट मिल जाएगा। सारी डिस्काउंट है 660 का है। ये देखो यहाँ पे इस तरीके यहाँ पे से देखिए सैलो की मिल जाएंगी। सैलो की प्लेट्स हैं यहाँ पे हमारे यहाँ पे। अच्छा ये भी 35 रुपये की है। 135 135 मुझे लगा 135 का पूरा सेट है। 135 का पूरा सेट है। पूरा और सेट आप मिलेगा। अब देखिए सैलो का है, ये बॉक्स है सैलो का 269 का। अच्छा इसके अंदर आप देखेंगे 2 पीसेज आते हैं। ये 2 पीसेज दोनों हैं 429 के हैं। अच्छा अपने पास 449 रुपए के 269 का। 269 का आपको हमारे यहाँ से पड़ेगा। सैलो की सारी क्रॉकरी मिल जाएगी यहाँ पे। ये जैसे हमारे पास टिफिन है, ये जैसे अवन आप कर सकते हैं इसमें, ग्लास में आजकल चल रहे हैं। अच्छा ये देखो ग्लास में पूरा टिफिन है। अच्छा ये कितने का पड़ेगा अपना? ये जो पड़ रहा है आपका 405 का 405 का मिल जाएगा यहाँ पे। 405 ठीक है और क्या क्या मिल जाएगा अपने पास? 72 का और क्या क्या मिल जाएगा अपने पास? हमारे पास सारी चीज़ें हैं। आप ये देखिए ये है बफे। अच्छा आप आएंगे यहाँ पे तो आपको खाना गर्म करना हो, टेबल पे लगाना है, डाइनिंग टेबल पे यूज़ करना है। इलेक्ट्रॉनिक है ये पूरा। इलेक्ट्रॉनिक है। हाँ आप इसे इलेक्ट्रिसिटी से यूज़ कर सकते हैं। अच्छा खाना गर्म रख सकते हैं काफ़ी टाइम। ये देख सकते हो आप यहाँ पे इस तरीके के आइटम्स है जो काफ़ी सारी आपको मिल जाएंगी यहाँ पे। और ये क्या रेट रहेगा अपने पास? ये सर आप हमारे पास ये 1500 रुपये का मिलेगा। 1500 रुपये का। इसके ऊपर वैसे सब्जियाँ डाल के गर्म हो जाएंगी। सब्जियाँ डाल के गर्म हो मतलब जाएंगी, रहेंगी। आप बहुत ही डाल ज़बरदस्त दीजिए, चीज़ है यार। देख सकते हो कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। और क्या क्या मिल जाएगा सर अपने आप पास? देखिए मिल्टन के हमारे पास टिफिन बॉक्स होंगे। ओके। हमारे पास कुकर, वारंटी भी है इन पे? सब पे सर ब्रांड है, ये बिल्कुल ब्रांड न्यू स्टॉक है सारा का सारा। आप देख रहे हैं सील पैक है। ओके। इस पे 216 रुपये का आपका लंच बॉक्स तो पूरी मार्केट में कहीं नहीं मिलेगा इस प्राइस में। आप ये देखिए इस टाइप से अलग अलग डिफरेंट टाइप्स के हमारे पास ये लंच बॉक्स सारी मतलब सारे मिल जाएंगे। मिल्टन के अंदर पूरी वैरायटी मिल जाएगी। और सब पे हैवी डिस्काउंट है जो आपको मिल जाएगा यहाँ पे। मतलब ऑनलाइन से सब सस्ता मिलने वाला है। ऑनलाइन से सब सस्ता मिलने, हमारा टैग ही ऑनलाइन से सस्ता है। ऑनलाइन सारा आप ये देखिए मिल्टन की बोतल है हमारे पास जो बिल्कुल हॉट एंड कोल्ड है। अच्छा अब अपने पास कितने की मिल जाएगी ये देखिए ये 122 रुपये की पड़ेगी। 122 रुपये में आपको ये बोतल यहाँ पे इस तरीके की देते हैं। 40% ऑफ के अंदर आपको ये मिल जाती है। ये देखो और भी आइटम्स है काफ़ी सारी आपको दिखा रहा हूँ वन बाय वन। जैसा कि इधर भी आ जाते हैं, इधर भी काफ़ी सारे देखो कांच के बर्तन रखे पड़े हैं। उसके अलावा बॉटल्स है। मतलब किचन में आपको काफ़ी आइटम्स है। बजाज में भी आपको मिल जाएगा जैसा कि ये देख रहे हो यहाँ पे। ये क्या चीज़ें भैया? बाजार से देखिए आपको आप देखिए पैन को इसे कितने का पड़ेगा ये अपने पास? ये बढ़ रहा है 717 रुपये का पड़ेगा। 717 रुपये में मिल जाएगा यहाँ पे। इस पे भी आपको 40% ऑफ इस पे भी मार्केट प्राइस जो है आपका 1195 रुपये है मतलब इस इसका। पे भी 40% आपको डिस्काउंट मिलने वाला है यहाँ पे। देख सकते हो बजाज में यार काफ़ी रेंज है जो बजाज के अंदर ही मिल जाएगी इनके पास। ये सारा ब्रांड न्यू स्टॉक है जो हम लोग सेल कर रहे हैं। ठीक है, थोड़ा 40% पे अपना। अच्छा इस बार कॉस्मेटिक वगैरह भी आया हुआ है। कॉस्मेटिक्स और इधर गैस चूल्हे वगैरह भी आपको गैस चूल्हे तो हमारी बेस्ट डील है। जैसे आप देखेंगे 1690 रुपये में 2 बर्नर गैस स्टोव है। ऑलमोस्ट
उसमें वो भी ब्रांड, सन फ्लेम ब्रांड, वो भी ब्रांड है वो भी सारा। ब्रांड है सारा। ये देखो लाइफ लॉन्ग के मिल जाएंगे यहाँ पे, सन Lifelong फ्लेम है। और 2190 रुपये में 3 बर्नर दे रहे हैं हम लोग। अच्छा, और 4 बर्नर 2690 रुपये का है हमारा। अच्छा। उसका देखिए मॉप है, मॉप हम लोग सेल कर रहे हैं। ये देखो ओनली 60% डिस्काउंट पे मॉप दे रहे हैं हम। अच्छा, बस सब कुछ हैवी डिस्काउंट पे आपको हर चीज़ मिल जाती है भाई। मतलब यहाँ से आ सकते हो, आपके काफ़ी सारे बच जाएंगे जब यहाँ से शॉपिंग करते हो तो। देखो इस तरीके से। और ये देखो बजाज का और भी काफ़ी सारा सीलिंग फैंस मिल जाएंगे। सीलिंग फैंस पे आपको 50% ऑफ यहाँ पे मिल जाएगा MRP से, देख सकते हो। और ठीक है, यहाँ भी बजाज का देखो काफ़ी सारा स्टॉक रखा पड़ा है। उसके अलावा वाटर बॉटल्स मिल जाएंगे आपको, सिपर्स मिल जाएंगे यहाँ पे, देख सकते हो। सारे ब्रांडेड होंगे ये भी, सारे ब्रांडेड है सर, ये सारे सब heavy पे discount के सब साथ पे हैं। हैवी डिस्काउंट मिले। 40% आपको मिलने ही वाला है, इससे ज़्यादा भी मिल सकता है। 50 तक डिस्काउंट है, 60-70 तक आपको हमारा डिस्काउंट जाता ये है। देखो यहाँ पे वंडर शेफ का, ये क्या चीज़ है भैया? ये वंडर साहब का हमारे पास जो है ये गैस स्टोव है, अच्छा, 2 बर्नर। ये भी 50%। ये 50% में है, ब्रांड न्यू स्टॉक है सारा का सारा। ये देख सकते हो आप देखें, क्रॉकरी देख सकते हैं आप। क्रॉकरी में भी बहुत अच्छी आइटम्स मिल जाएगी यहाँ पे, और सारी ब्रांडेड होंगी ये देख सकते हो। सारी ब्रांड्स आपको मिल जाएंगी यहाँ पे। क्रॉकरी के अंदर भी आप देख रहे हो जैसा कि यहाँ पे ये देखिए, इस तरीके का सेटअप जल्दी से मार्केट में नहीं मिलता। अच्छा, अपने पास कितने का पड़ रहा है ये? अपने पास ये पड़ेगा सर 810 रुपये का। 810 रुपये का मिल जाएगा। ये देख सकते हो यहाँ पे। मार्केट वैल्यू कितनी रहती होगी एक आइडिया? मान ली 2500 रुपये, 2,500 रुपये के आसपास रहेगी। और यहाँ पे मतलब काफ़ी सस्ता मिल जाएगा। काफ़ी सस्ता मिल ठीक जाएगा। है। और क्या आइटम्स अपने पास मिल जाती है? लंच बॉक्सेस हो गए, ठीक है सर ऑलमोस्ट सारे आइटम्स अपने पास है। हर कैटेगरी हम लोग डील करते हैं, हर प्लेटफॉर्म पे हम लोग हैं। अच्छा, आप यहाँ पे आएंगे तो खाली आप कोई नहीं जा सकता, क्योंकि हर तरीके की कैटेगरी वैरायटी हमारे पास है, चाहे हमारे पास इलेक्ट्रिक हो, नॉन इलेक्ट्रिक हो। किचन अप्लायंसेस मिल जाएंगे अप्लायंसेस टोटल, माइक्रोवेव वगैरह होते हैं, सब कुछ आप आइए दिखा। ठीक है। तो ये देख सकते हो आप, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। ये माइक्रोवेव है, ग्रिलर है? ये तो ग्रिलर टोस्टर है। टोस्टर है। अच्छा, इस पे भी हमारा 60% डिस्काउंट है। अच्छा, 50% मिनिमम डिस्काउंट है। अच्छा, उसके बाद हमारा ये हैमर फीचर्ड है, इसमें ओवन भी आते हैं। जैसे हमारे हर ब्रांड का हमारे पास ओवन और ये होगा, टोस्टर ग्रिलर है। अच्छा, माइक्रोवेव भी मिल जाएगा अपने पास? माइक्रोवेव भी मिल जाएगा अपने पास। ये देख सकते हो, माइक्रोवेव भी आपके पास मिलने वाला है। इन पे कितना डिस्काउंट रहता है? मुझे अगर डिस्काउंट की मैं सर 50% डिस्काउंट रहता है रिटेल में फ्लैट हमारा। अच्छा, सारी ब्रांड मिल जाएंगी इसके अंदर? सारे ब्रांड्स मिल जाते हैं। उसके बाद जो B2B है वो अलग डिस्काउंट है, उसमें हमारा जो फ्लक्चुएशन है उसमें B2B वेंडर जैसे आता है SD से स्टॉक लेता है या फिर हमारे से QC डन लेता है, उस तरीके का हम लोग डील करते हैं। ठीक है। आप देखिए सकते हैं यहाँ पे मर्क्यूरी का टोस्टर है। ये टोस्टर, मर्क्यूरी का भी आपको टोस्टर मिल जाएगा। सीलिंग फैन यहाँ भी रखे हुए हैं। मतलब बहुत रेंज है जो आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। LED बल्ब मिल जाएंगे, CFL मिल जाएंगे आपको यहाँ पे। ये देखो इस तरीके से। इधर आ जाते हैं यहाँ पे, जैसा कि इधर देखोगे यहाँ पे आपको ये वैरायटीज़ भी आपको मिलने वाले हैं। ग्राइंडर वगैरह भी आपको मिल जाएंगे, मिक्सी वगैरह। इन पे कितना डिस्काउंट रहता है? ये इस पे सर देखिए आप, ये इस पे देखेंगे तो आपको 50 से 60% डिस्काउंट हमारा चला जाता है। इस पे 1490 रुपये का आपको पड़ेगा। ठीक है। जैसे उसके बाद आएंगे आप महाराजा पे, हमारा 60% तक भी डिस्काउंट है। उसके बाद आप देखिए इसमें देख सकते हैं हमारे पास लिप प्योर का वाटर प्यूरीफायर है। अच्छा, इस पे भी 50% डिस्काउंट सब 50% मार्केट में कहीं नहीं मिलेगा। ये रोबोट है, ये कॉफी मेकर भी मिलने वाला है आपको। कॉफी मेकर है हमारा। ये देखो यहाँ पे इस पे 50%। इस पे 50% और पैक के ये जूसर मिल जाएंगे, जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे। ये कोल्ड प्रेस जूसर है क्या? ये कितने का पड़ जाएगा? ये भी 50% डिस्काउंट सब पे कुछ सब कुछ। सब 50 पे। आप रोबोट देखेंगे, ये घर के लिए, सफाई के लिए सभी। अच्छा, ये वाला रोबोट भी आपको मिल रहा है यहाँ पे, जो घर के सब ये क्लीनर होता है, जैसे वैक्यूम क्लीनर होता है उसी की तरह से काम करता क्लीनर है पूरा। है। ये ऑटोमेटिक काम करता है। बस यहाँ पे जो देख रहे हो ये भी 50% पे होगा। 60 पे सर। ये 60 पे हो जाएगा। लो, इस पे 60% हो गया यहाँ पे। जैसा कि ये देखो यहाँ पे सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाता है। फीचर्ड है, बजाज अलायंस है, फिलिप्स है, कोल्ड प्रेस, फिलिप्स का आपको कोल्ड प्रेस जूसर मिल जाएगा यहाँ पे। इस पे 50%, हर आइटम पे 50% आपको लगभग मिलने वाला। रोटी मेकर मिल जाएगा 50%। सर 50% सब 50 ज़्यादा है। 50 से ज़्यादा ही है, 50 से ज़्यादा ही है। 872 का सर। कुछ आइटम्स 50 से ज़्यादा भी मिल जाता है यहाँ पे। जैसा कि देखो यहाँ पे इधर भी आपको काफ़ी सारी आइटम्स मिल जाएंगी। ये देखो ये भी हाँ सब 50, ये भी 50% ऑफ पे मिल जाएगा। अब मैं आ गया उनके यहाँ पे स्पोर्ट्स सेक्शन में। आप देख सकते हो यहाँ पे बैडमिंटन मिल जाएंगे, सारी मल्टी ब्रांड्स आपको मिलने वाली है। उसके अलावा फुटबॉल मिल जाएगी, क्रिकेट बैट्स आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पे कितना डिस्काउंट रहता है? कैटेगरी वाइज डिस्काउंट होगा। हमारा 70% डिस्काउंट रहता है। अच्छा, स्पोर्ट्स के अंदर सभी कैटेगरीज में, चाहे फुटबॉल्स हो, उसके बाद हमारे पास ये रैकेट्स हो, योगा मैट हो, उसके ये सारी चीज़ें हैं। सारी चीज़ें हैं। तो ये बैडमिंटन रैकेट पे कितना 70% है। मल्टी ब्रांड मिल जाएगी सारी। कौन सी मिल जाएगी? मिल जाएगा इसमें अपना योनिक्स मिल जाएगा, इसमें सारे ब्रांड्स मिल जाएंगे। सारे मिल जाएंगे। और क्रिकेट बैट आपको मिलने वाले हैं यहाँ पे। कश्मीर विल्लो मिल जाएगी, जैसा कि ये देखो यहाँ पे इस तरीके से। इसमें कितना डिस्काउंट मिल जाता है? हमारे बैट्स पर ऑलमोस्ट आपका 50% डिस्काउंट है। उसमें अप टू 70 तक भी जाता है। अप टू 70 तक चला जाता है, लेकिन जो है 50% तो उसमें तो रहना ही वाला है यहाँ पे जितना भी है। ये देखो यहाँ पे 70% डिस्काउंट से। ये देखो यहाँ पे इस तरीके से
और यहाँ पे देख सकते हो फुटबॉल, वॉलीबॉल सब कुछ आपको मिल जाएगा यहाँ पे। ये देखो इस पर सब पे 50-70 तक अप टू जाने वाला है यहाँ पे। ये देखो योगा मैट्स भी आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। योगा मैट पे कितना डिस्काउंट है सर? सर इस पर भी 70% डिस्काउंट है, इसमें फ्लैट है हमारा ये अच्छा योगा मैट्स पे। ठीक है, तो ये देखो एडिडास की, ये देखो सब मल्टी ब्रांड है यहाँ पे। स्पोर्ट्स किट मिल जाती हैं, तो इसमें सारे ब्रांड्स हैं हमारे पास। ये देखो मतलब कितना बड़ा है, यहाँ तक निविया भी मिल जाएगी आपको, यहाँ पे सिर्फ ग्लव्स मिल जाएंगे, फुटबॉल भी आती है इसकी। ये देखो टेनिस बॉल मिलने वाली है, कितने की? इस पर भी डिस्काउंट सर 70% डिस्काउंट है और सभी पे ये कुछ भी ले लो मतलब यहाँ से। योगा मैट देख सकते हो यहाँ पे, ये भी सारी बड़ी बड़ी ब्रांड की होंगी, ये सब ब्रांड्स की हैं, ये देख सकते हो। तो अब मैं आ गया हूँ यहाँ पे टॉय के सेक्शन में। यहाँ सारे मल्टी ब्रांड के टॉय आपको मिल जाएंगे यहाँ पे, जैसा कि देख रहे हो। और ये कितना डिस्काउंट मिल जाएगा यहाँ पे? 70% डिस्काउंट मिलेगा ऑलमोस्ट आपको सभी पे फ्लैट टॉयज पे हमारे यहाँ पे। अच्छा 70% रहने वाला, कोई भी टॉय यहाँ से ले लो। कोई भी टॉय ले सकते हैं आप, देखिए रेसिंग कार हो, ये सब रिमोट वाली कारें हैं। अच्छा काफ़ी इस तरीके के प्रोडक्ट हैं ये देख सकते हो यहाँ पे आप। इस तरीके से मतलब सारे मल्टी ब्रांड के टॉय मिल जाएंगे आपको यहाँ पे। ये देखो सब पे आपको 70 अप टू 70% यहाँ पे रह जाता है। यहाँ पे फ्लैट 70% फ्लैट रहने वाला है, मतलब 70% है, कोई भी टॉय यहाँ से ले लो। ये देखो इस तरीके से सारी चीज़ें आपको टॉय के अंदर यहाँ पे मिल जाएंगी। कार्स हो गई, ये देखो इस तरीके से वैरायटीज़ हो गई। ये देखो तो सारी टॉय की वैरायटी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। यहाँ पे जितने भी देखो यहाँ पे इस तरीके से, इसके अंदर भी 70%। सर ये सभी के अंदर 70% है। आप इसमें कार है, ये है टॉय, जितने भी टॉय सेक्शन में आप कुछ भी ले सकते हैं। अच्छा, फ्लैट 70% डिस्काउंट है। तो फ्लैट 70% डिस्काउंट मिलने वाला है यहाँ। आपको कहीं पर भी ये डिस्काउंट नहीं मिलने पा रहा, आप कहीं पर भी ट्राई करेंगे तो मार्केट में इतना डिस्काउंट नहीं मिल सकता। 10 मिल जाएगा, 20 मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे आपको सीधा 70% मिलता है, जैसा कि यहाँ देख रहे हो यहाँ पे इस तरीके से। और भी काफ़ी सारी वैराइटीज़ है। अब इसके बाद आप क्या देखेंगे मुझे ये बताओ? इसके बाद हम शूज़ दिखाएंगे। दूसरा हमारा कॉन्सेप्ट फ्रेंचाइजीज़ का भी चल रहा है। हमारी और 20 फ्रेंचाइजी ऑनली ऑपरेशनल है ऑल ओवर इंडिया जो चल रहे हैं। फ्रेंचाइजी के लिए आप हमारे नंबर पे कॉन्टैक्ट करते हैं 9811003249। आप B2B के लिए भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इसी पे। आइए अब चलते हैं शू सेक्शन में। गाइस अब मैं आ गया उनके यहाँ पे शूज़ वाले सेक्शन में, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे। तो भैया यहाँ पे क्या क्या वैरायटी मिल जाएगी? यहाँ पूरी वैरायटी मिल जाती है। आप मिलिए सौरभ जी से, यहाँ पे नाइकी, स्केचर्स। अच्छा ये भैया दिखाएंगे। और भैया कैसे हो? बढ़िया सर। आप और यहाँ पे क्या क्या वैरायटी मिल जाएगी अपने पास? सारे टॉप ब्रांड हैं हमारे पास, अवेलेबल हैं सारे। ओके, ओके। स्केचर्स हुआ, नाइकी हुआ, एडिडास, रीबॉक, प्यूमा। अच्छा, और कितना डिस्काउंट रहता है अपने पास इनको? 70% ऑफ है हमारे। फ्लैट 70% ऑफ आपको मिल जाएगा। मल्टी ब्रांड्स मिल जाएंगी सारी जितनी भी होती है। एडिडास मिल गई, नाइकी जैसा कि देख रहे हो यहाँ पे, वैंस होगी, ये सारी वैरायटी, योनेक्स भी आपको मिलने वाली है। और देख सकते हो यहाँ पे सारी लगभग ब्रांड मिल जाएगी जो चलती है। और अप टू है फ्लैट होगा 70%। 70% अप टू कोई नहीं है। अच्छा फ्लैट 70% रहने वाला है यहाँ पे। देख सकते हो यहाँ पे नाइकी मिल जाएगी यहाँ पे। ये देखो इस तरीके से सारे अवेलेबल हो जाएंगे यहाँ पे। हाँ जी सर। ये देखो यहाँ पे इस तरीके से सारे शूज़ आपको मतलब यहाँ पे मिल जाएंगे। लीक ऊपर, बैनर्टन। अच्छा ली कूपर भी मिल जाएगा अपने पास। गाइस ये देख रहे हो यहाँ पे, ये इनका सारा ग्रोसरी सेक्शन है। यहाँ पे आपको सारा कुछ मिल जाता है लगभग, और सब आपको हैवी डिस्काउंट में। कितना डिस्काउंट रहता है सर यहाँ पे? 30 to 70% 30 to 70% रहता है यहाँ पे। और सारी ब्रांड्स में मिल जाती है, इंडिया में चलती है इतनी भी। जैसा कि यहाँ पे देख रहे हो ऑयल्स मिल जाएंगे सारे, जैसा कि सरसों का तेल हो गया, ऑलिव ऑयल आपको मिलने वाला है यहाँ पे, जैसा कि देख रहे हो यहाँ पे। और क्या क्या मिल जाता है अपने पास यहाँ पे? चिप्स भी हैं, चॉकलेट्स भी हैं। अच्छा यहाँ पे आता रहता है मतलब स्टॉक। सब कुछ आता है। ये देखो यहाँ पे इस तरीके से सारा कुछ आपको मिल जाएगा यहाँ पे। हॉर्लिक्स हैं। अच्छा हॉर्लिक्स भी मिल जाएंगे। और हॉर्लिक्स भी है, सनड्रॉप वगैरह के रिफाइंड्स भी आते हैं सारे। अच्छा ये देखो यहाँ पे मतलब सब पे 50%, इन पे 50% है, किसी पे 30% है, किसी पे ज़्यादा जैसे 70% ये देखो यहाँ पे ऑलिव ऑयल मिल जाएगा डेल मोंटे का, जैसा कि देखो 50% डिस्काउंट आपको मिल जाता है। और सोन पापड़ी है, ये सोन पापड़ी 70% ऑफ है। अच्छा ऑलिव ऑयल की तो मतलब बहुत सारी ब्रांड है, सब पे कराची हैवी बेकरी। डिस्काउंट मिल जाएगा आपको हर चीज़ के ऊपर। ये देखो यहाँ पे आपको आलमंड मिल्क मिलने वाला है, जैसा कि देख रहे हो लैक्टोज फ्री 50% डिस्काउंट में मिल जाएगा ये। 50% डिस्काउंट। अच्छा डाबर का फ्लैट ग्लूकोज 50% प्लस ली मिल जाएगा यहाँ पे, सब 50% है यहाँ पे। और ये 30% पे है कुछ। ये देखो डेट्स, ये डेट्स का नहीं मिल जाएगा, यानी उसका खजूर का शायद क्या कितने का पड़ जाएगा ये है? 50%। ये भी फ्लैट 50 50% ऑफ। मतलब MRP से जो भी वैरायटी है 50% पे आपको मिल जाएगी। जैसा कि इस टाइम यहाँ पे किंगफिशर का क्या है, ये किंगफिशर का सर जो भी है जो जिंजर ड्रिंक है, नॉन अल्कोहलिक। ये भी 50%। ये सर मोर देन 50% है, 70% का है। ये 70% Buy two get four free है सर। अच्छा। तो गाइज अभी मैं आ गया हूँ इनके गारमेंट्स के अपीयरेंस के सेक्शन में। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, आपको इस तरह के गारमेंट्स सारे मिल जाएंगे, ब्रांडेड होंगे 100%। सारे ब्रांडेड हैं, डब्ल्यू ऑरेलिया हो गया, लिवाइस हो गया, हमारे सारे ब्रांड्स, ऑलमोस्ट सारे ब्रांड्स मिल जाते हैं। 70% डिस्काउंट है। आप तो 70 रहेगा? नहीं 70 फ्लैट फ्लैट 70 रहने वाला है। फ्लैट 70 रहेगा। चलो देखते हैं कौन कौन से अभी है यहाँ पे। ये देख सकते हो यहाँ पे, ये इधर आ जाते थोड़ा सा, जैसा कि इधर क्या रखा पड़ा, ये बैग ही बैग रखा। बैग्स है, फ्लैट 70% डिस्काउंट है बैग्स पे। और मल्टी ब्रांड होंगे सारे मल्टी ब्रांड है सर। इसमें देखिए सफारी मिल जाएगा, अमेरिकन टूरिस्टर रहेगा। अच्छा आपसे सारे ब्रांड्स के मतलब इंडिया के जितने जितने भी बड़े बड़े ब्रांड चलते हैं सारे वो ब्रांड्स यहाँ पे मिल जाएंगे। मतलब यहाँ पे जैसा कि यहाँ पे देख रहे हो, देखिए ये एटी का
ये देखो अमेरिकन, Astrogate। ये देखो इस तरीके से सारे ब्रांड है आपको मल्टी, मतलब मिक्स लॉट होगा जितना भी होगा यहाँ Mix lot पे, है। मिक्स Flat होगा। 70% और यहाँ पे कुछ शूज रखे हैं बड़े, ये देखो रेड चीफ का आपको 45% ऑफ मिल जाएगा यहाँ पे, ये देख सकते हो यहाँ पे इस तरीके से शूज का कलेक्शन बहुत है यहाँ पे। ये कुर्तीस मिल जाएंगी आपको, ये देखो ये W और एलिया है, ये ब्रांडेड आपको कहीं नहीं W मिलेगा। और ओरेलिया की आपको मतलब कुर्ती मिल जाएगी। कितना डिस्काउंट है इसमें? सर 50% डिस्काउंट है इस पे, आपको 50% मिल जाएगा, 50% फ्लैट 50 आपको मिल जाएगा यहाँ पे। ये देख सकते हो, इधर आ जाते हैं थोड़ा सा, यहाँ भी कुछ और भारी छूट लग रही है, लिबर्टी पे भी भारी छूट लगेगी अभी यहाँ पे, ये देख। लिबर्टी का अपने डिस्काउंट है, लिबर्टी का पूरा सेक्शन है। अच्छा 50%, कितना 40 से 50 रहने वाली है, 50 अभी स्टॉक लग रहा है इसका। ये देखो यहाँ पे जैकेट्स आपको मिलने वाली है, मेंस के लिए सारी जैकेट्स मिल जाएगी। इस पे कितना डिस्काउंट रहेगा अपने पास, जितनी भी वैरायटी होगी? इसमें फ्लैट 60% डिस्काउंट है। फ्लैट 60% रहेगा आपको यहाँ पे, हाफ स्लीव में मिल जाएगी और फुल में भी मिल जाएगी यहाँ पे। और सारी ब्रांड्स होंगी जितनी भी होंगी भैया, ये टोटली ब्रांड्स होंगी, ये टोटल ब्रांड्स है सारी, टोटल ब्रांड्स होने वाली है यहाँ पे जितनी भी आप यहाँ पे देख रहे हो। यहाँ पे लेडीज़ के लिए भी आपको बहुत अच्छा अच्छा कलेक्शन मिल जाएगा। देखो डेनिम्स के अंदर मिल जाएगा यहाँ पे, इस तरीके से और भी वैरायटी मिलने वाली है। इस पर भी कितना रहेगा? इसमें सर 40% डिस्काउंट है, 40% रहेगा यहाँ पे, ये देखो। तो इस तरीके से मतलब अपैरल्स का भी बहुत बड़ा सेक्शन आपको मिल जाएगा यहाँ पे। बाकी बहुत लंबी हो रही है वीडियो, तो हम आपको सारा कुछ दिखाना पॉसिबल नहीं है यहाँ पे।